हाय फ्रेंड, प्रेम कंपटीशन क्लासेस में आप लोग का स्वागत है। और आज वो हम लोग पढ़ने वाले हैं प्रमुख अचुंबकीय पदार्थ, है ना। तो इसका जो ट्रिक हो जाएगा आ कोसो एप्पल को, क्या है, आ कोसो एप्पल को। तो आ मतलब हो जाएगा ऑक्सीजन, को मतलब हो जाएगा क्रोमियम, सो मतलब हो जाएगा सोडियम, ए मतलब हो जाएगा एल्युमिनियम और पल मतलब हो जाएगा प्लेटिनम। तो आप लोग को ट्रिक कैसा लगा? यदि जो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी नया वीडियो डालें तो आप लोग के पास नोटिफिकेशन चला जाए।